आज गोपाल के साथ कुछ ऐसा हो जाएगा जिससे कभी ये खड़ा भी नहीं हो पाएगा। हमने कभी सोचा भी नहीं था। गोपाल की आंखों में हो रहा है आई फ्लू, जिस कारण से गोपाल को हर 3 दिन के अंदर नहलाना पड़ता है। लेकिन गोपाल को नहाना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। लेकिन जैसे तैसे बड़ी मुश्किल से गोपाल को नहलाना पड़ता है। नहलाने के बाद गोपाल को लगती है बहुत ज्यादा ठंड, तो गोपाल को धूप में ले जाकर टॉवल से अच्छे से पोंछ देते हैं। लेकिन रात के 11 बजे गोपाल होटल से नीचे चला जाता है, जिस कारण से कुछ कुत्ते गोपाल को पकड़ लेते हैं और गोपाल की कमर को तोड़ देते हैं। जिसके बाद से गोपाल अब खड़ा भी नहीं हो पा रहा है और गोपाल से चला भी नहीं जा रहा है और गोपाल अब कुछ खा भी नहीं रहा है और उदास होकर बैठा है।